हथा उठाइए प्लीज, एक बार अपने हथा उठाइए जेडे रब ने थानू दिते आ, जेडे बड़े सुंदर आ। इन हथा नाल तुसी अपना जीवन लेके जांदे हो। ए परमेश्वर की कृपा है कि थाडे को हाथ हन। इस दुनिया दे बहुत सारे लोग हन जिन्हां दे कोल हाथ नहीं हन, अते ओ परमेश्वर दे अगे पुकार करदे हन। तुसी किन्ने खुशकिस्मत हो कि रब दी कृपा थाडे उत्ते है। आइए अपने हथां नूं चक के रखिए, कोई हाथ नीचे ना रह जाए। थाडा रब स्वर्ग दे विच है, अते थाडा रब थानू प्यार करदा है। उसने प्यार दा रास्ता बनाया, अते यीशु मसीह नूं दुनिया ते भेजिया, अते यीशु मसीह ने थाडे वास्ते जान दित्ती है। तुसी मुक्त नहीं हो, परमेश्वर ने थानू मुल खरीदिया है, अते हुण थाडा मालिक ओ है। अते थाडी देखभाल करदा है। मैं इस वेले एक चीज नूं महसूस कर रहा हां, पवित्र आत्मा थानू छू रहा है। किसी दे चवाड़े दे उपरले हिस्से दे विच दंदां दा दर्द है। चवाड़े दे उपरले हिस्सा दे दंद जिहड़े ओ बहुत ज्यादा पेन करदे हन। अते अज उस दंदां दी दर्द तो थानू निजात मिलदा है। Delivered by that pain of the teeth. Yesu Masih in the name of Jesus Christ. Hallelujah. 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 Rab zinda hai. God is alive. Rab sacha hai. God is righteous. Us aadmi de layi prarthna kar reha haan. And we are praying for that man. Jisne baalan de vich ek khaas tarah da keeda hai. There is a some special sort of insect in his hair. Ate odi chamdi te baalan nu khanda hai. That insect is eating his skin as well as. Aj Yesu Masih de naam de vich. Today in the name of Jesus Christ. Oh keeda thade sir vicho khatam ho reha hai. That insect is just being terminated from your head. Ate je thade sir ch ganja pan hai. And if there is baldness in your head. Aj Yesu Masih de naam de vich tusi heal kite gaye ho. In the name of Jesus you are being healed. Ate thade jeevan de vich Yesu Masih khushiyan dena chahunde ne. God is God Jesus brings happiness in your life. Tusi ਅੱਜ ਦੀ ਤਰੀਕ ਜਾ ਕੇ ਨੋਟ ਕਰੋ। You better note down today's date. ਅਤੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। The grace of God has happened upon you. ਤੁਹਾਡਾ ਸਿਰ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ। Your head is okay. ਕੁਝ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਚਮੜੀ ਨੂੰ ਖਾਣ ਵਾਲਾ ਕੀੜਾ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। Some many people there is an insect just eating their skin. ਅੱਜ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ Today in the name of Jesus Christ. ਉਹ ਕੀੜਾ ਤੁਹਾਡੀ ਸਕਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਖਤਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। That insect is being killed. ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਚਮੜੀ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। All your skin is being क्योंकि परमेश्वर की कृपा हो रही है। आइए एक बार फिर अपने हाथ बधाइए, फिर परमेश्वर को कहिए सानू अपने ताजा मसाना भर दियो, सानू ब्लेस कर दियो, अपने बंदे ते कृपा करो प्रभु, तुसी अपनी आशीषा ना भर दियो, तुसी अपनी कृपा दे नाल भर दियो, अते जो भी इत्थे सी बोलिए पिता अपनी समझ नाल ना बोलिए, पर पाक रूह दे नाल भर के बोलिए, पवित्र आत्मा नाल भर के बोलिए, अपना हाथ हलाइए, हाथा नूं हलाइए, हाथा नूं हलाइए, अते कहिए पिता तेरा स्वागत है, पवित्र आत्मा तेरा स्वागत है, पवित्र आत्मा जी स्वागत है, आओ साड़ी जीवन उत्ते कम करो, पेट की समस्या ठीक हो रही है, पेट की समस्या ठीक हो रही है, चाहे वह भाइयों की है चाहे वह भरावां की है, जेड़े लोग काफी लंबा समा बाथरूम दे विच समा बतीत करदे हन, all those people who spend most of their time in the toilets, अते उन्हां दी पेट दी समस्या है, and they have got some problem in their stomach, उन्हां नूं पेट साफ करन विच काफी समा लगदा है, it takes them a big time to clean their stomach, काफी दर्द दा सामना करना पैंदा है, and they have to go through a big pain, अज ही रात नूं, today night only, यीशु दे नाम विच, in the name of Jesus, सारियां बीमारियां खत्म हो रहीयां, all the diseases are being terminated. Hallelujah. Hallelujah. ਤੁਸੀਂ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਜੀਵਨ ਜਾਓਗੇ। You will be going in a good way, easy way. ਯੇਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ। Jesus Christ is with you. ਯੇਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ। Jesus Christ is with you. ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸੇ ਹੋਏ ਹਨ। All those who are addicted. ਅੱਜ ਯੇਸ਼ੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। Today in the name of Jesus Christ. ਉਹ ਆਜ਼ਾਦੀ ਪਾ ਰਹੇ ਹਨ। They will be
आजादी पा रहे हैं. They are being delivered. वो भरा जिहड़ा जिन्नी भी कमाई करता है. That brother who earns a lot. अते उहदा नशा करता है. But then he just takes all that. अज यीशु मसीह दे नाम चों आजादी मिल रही है. Today that brother is being delivered. वो इत्थे मौजूद है. He is present over here. वो बड़ी कोशिश करता है. He has tried a lot. पर फिर भी वो नशियां विच रहंदा है. But still he पिछले हफ्ते 10,000 रुपया किसी को लेके उधर नशा भी किया है. लास्ट वीक ही टुक 10,000 फ्रॉम समबडी एंड जस्ट स्पेंट इट ऑन ड्रग्स. यीशु उसने नशियां तो आजाद कर रहे हैं. जीसस क्राइस्ट इज डिलीवरिंग हिम फ्रॉम ऑल दैट. हालेलुया हालेलुया. रब तेरे हंजुआ नु गुप्पी च पा रहा है. ओ गॉड इज सेविंग योर टीयर्स इन अ फनल. अथे तेरे धरती उते तेरे हंजुआ नु नहीं डिगण दंदा. ही विल नॉट लेट योर टीयर्स फॉल ऑन द ग्राउंड. तेरे हंजुआ दी कदर करता है. ही ऑनर्स योर टीयर्स. जेड़ा भी आदमी अज हंजू बहा रहा है. ओ persons of just pavitra atma ne mainu hane sneha ditta hai. And the spirit of the God has given me the message. Mere loga nu sneha de. Oh give the message of mine. Ke main tade hanjuan nu jameen te nahi digan denda. That I will not let your tears fall on the ground. Main tade hanjuan nu kuppi vich pauna ha. I am saving your tears in a funnel. Karke main tanu prem karda ha. Because I love you. Karke main prem de naal bharya hoya. Because I am filled with love. Mere utte vishwas karo. Oh have faith on me. Mere vachan te vishwas karo. Have faith on my word. Mere vachan nu apne jeevan ch ग्रैंड करो. टेक माय वर्ड इन योर लाइफ. जब थाडे जीवन दे विच उसदा वचन होवेगा. देन देयर विल बी वर्ड ऑफ गॉड इन योर लाइफ. अते वैरी दी कोई ताकत थाडे सामने नहीं आवेगी. नो एनिमी कैन कम अगेंस्ट यू. जरूर अजमाइशा आउणगीयां. ओ माइट बी टेम्पटेशंस माइट कम. जरूर शैतान थानू समस्या दे विच पाण दी कोशिश करेगा. माइट बी दैट सैटन विल ब्रिंग यू इनटू सम सॉर्ट ऑफ टर्बुलेंस. अते थाडे समय नु बर्बाद करेगा. एंड ही वुड लाइक टू जस्ट वेस्ट योर टाइम. पर उठो. बट वुड अराइज. परमेश्वर थाडे सामने है. गॉड इज इन बहुत सारे लोग इस भीड़ दे विच यीशु मसीह नु छूना चाहते हैं. Many people in this crowd want to touch Jesus. ते हुण यीशु मसीह थाडे विचों दी गुजरनगे. And Jesus Christ will go in the midst of you. अते यीशु मसीह थाडे विचों दी गुजरनगे. And go, Jesus will go in the midst of you. तुसी विश्वास दी अखां दे नाल उस नु छू लेना. By faithful eyes you just touch him. तुसी विश्वास दे नाल उस नु छू लेना. You touch him with your faith. जिस तरह उस रोगण ने यीशु नु छू लिया. As that woman touched Jesus. जिस तरह पतरस नु लोका ने छू लिया. As people touched Jesus. अते लोग चंगे हो गए. And people were healed. आज भी तुसी चंगे हो रहे हो. Today also you are being healed. जिस तरह नी अमर्जी भयानक बीमारियां ने. Many tired diseases and sicknesses. जिस तरह नी अमर्जी बीमारियां हन. Whatsoever they might be. अते यीशु दे नाच तुसी चंगे हो रहे हो. But in the name of Jesus Christ you are being healed. पवित्र आत्मा थानु छू रहा है. The Holy Spirit is touching you. मैं विश्वास करता हूं. And I do believe that. हर तरह नी भयानक बीमारियां. All sort of bad sicknesses and diseases. हर तरह दे भयानक रोग. All sort of attacks. थानु छड़ के जा रहे हैं. They are leaving you. अपने हाथों नु फिर ऊंचा करें. Kindly raise once again your hands. अपने फिर हाथों नु ऊंचा करें. Kindly once again raise your hands. अते अपने हाथों नु हलाइए. And kindly wave your hands. अते कहिए पवित्र आत्मा जी थाडा स्वागत है. And tell Holy Spirit we welcome you. पवित्र आत्मा जी थाडा स्वागत है. Holy Spirit we welcome you. जेड़े गैर भाषा दे विच बोलना चाहुंदे ने. All those who can talk in strange tongues. अते पवित्र आत्मा नु पाणा चाहुंदे ने. Those who want to receive Holy Spirit. ओ गैर भाषा विच प्रार्थना शुरू कर दो. They can speak in strange tongues. उंदाला रेगे ना सा. निका कपासा कतला. शमंदाला रावा मा सा. लका फरासी कतला. एक लीसे एक आत्मा कलीसिया होवेंगे. Oh it will be a परमेश्वर ने पत्थर ते रखी है. पैरां नु चट्टान ते रखिया है. मैं देख रहा दुष्ट आत्मा थानु छड़ के जा रहे हैं. यीशु मसीह दे नाम दे विच. इन द नेम ऑफ जीसस क्राइस्ट. हालेलुया हालेलुया. 7 मिनट दा समय थाडा प्रार्थना करन दा. You have 7 minutes of time to pray. 7 मिनट प्रार्थना करो जबरदस्त तरीके नाल. Pray for 7 minutes in a choir भी प्रार्थना करे. Choir also pray. जबरदस्त तरीके नाल. Oh with the Rabba Masa. रूदी हवा चल रही है. रूदी हवा चल रही है. Wind of spirit is blowing. रूदी हवा चल रही है. रूदी हवा. Wind of spirit is blowing. रूदी हवा चल रही है. Oh spirit पवित्र आत्मा थानु छू रहा है. Holy spirit is touching you. पवित्र आत्मा छू रहा है. Spirit is touching you. धन्यवाद धन्यवाद. बहुत सारे लोग हैं जिनका बिजनेस रुका हुआ है. There are many people whose business has stopped. अते उन्हें काम कार रुके हुए हैं. And all that they do is stopped. करके वो दुनिया दिया गल्ला सुन दे आके काम कार बहुत मंदे हुए ने. For they listen to the word that all the businesses have stopped. अते वो भी अपने मुंह तो एक गल बोल दे ने के
काम कार बड़े मंदे होए ने एंड दे देमसेल्व्स स्पीक फ्रॉम देयर माउथ दैट यस द बिजनेस हैव स्टॉप्ड ते आज तो तुसी अपने शब्द बदली कर दियो फ्रॉम टुडे ऑनवर्ड्स यू बेटर तुसी कहना का शुरू कर दियो के साडे काम बहुत बढ़िया ते चंगे ने बेटर स्टार्ट सेइंग आई एम इन अ गुड पोजीशन ऑफ बिजनेस कहना शुरू करो ते हो जाएगा स्टार्ट सेइंग एंड इट विल हैपन जे भैणा भी कहणगियां ते हो जाएगा इफ सिस्टर्स आल्सो स्पीक जे भाई भी कहणगे ता हो जाएगा इफ ब्रदर्स आल्सो से इट विल हैपन यही कहना शुरू करो जस्ट से दिस यीशु मसीह रे नाच इन द नेम ऑफ जीसस क्राइस्ट साडे उते चंगे दिन आए होए ने गुड डेज आर अपॉन अस साडे उते प्रभु ने चंगे दिनां दा ऐलान कीता है लॉर्ड हैज ब्लेस्ड अस विद गुड डेज साडे उते चंगे दिनां दा ऐलान कीता है ही हैज सेड गुड डेज अपॉन अस हालात भावे जिद्दां दे मर्जी आ व्हाटएवर सरकमस्टेंसेस पर असीं चंगे दिनां विच हां बट वी आर इन गुड डेज अते परमेश्वर दी कृपा है एंड गॉड्स ग्रेस इज अपॉन यीशु मसीह दे नाम विच इन द नेम ऑफ जीसस क्राइस्ट आमेन क्या हुआ पास्टर जी हाँ जी हरजिंदर जी आ हाँ। दयालपुर तो पहुंचे ने हाँ। इना दे 15 दिनों तो दंदा दे विच बहुत ज्यादा दर्द हुंदी सी हाँ। भरा जी दसदे ने के अज मैनू लग गया पता हाँ फिर अज सवेरे जदों इन्हां दे लई तुसी प्रार्थना कीती ते हाँ। कहिंदे ने के सारी दर्द चलेगी ए बिल्कुल ठीक हां शिफावा यीशु नासरी को पावांगे शिफावा यीशु नासरी को पावांगे शिफावा यीशु नासरी को पावांगे क्या हुआ पास्टर जी ए भरा वीरू आ हां ये कहंदे ने के मेरे पेट दे विच बहुत ज्यादा दर्द रहंदी सी हाँ। और आज जदो तुसी पेट दीयां बीमारियां दे लई प्रार्थना कीती हाँ हाँ। ये कहंदे ने के पेट दे विचों दर्द चला गया और हुण मैं हाँ। पूरी तरह नॉर्मल है हुण ये दर्द कदे नहीं होएगा सज्जना शिफा यीशु नासरी तो पावांगे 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 सुनो जेड़े जेड़े बंदे ठीक होए हैं ना बाहर आ जाओ शक ना करो शक नहीं करी दा खुदा ने थानू चंगे कीता रूह मैनू कहंदा इत्थे बंदे आ जेड़े चंगे होए आ जाओ यीशु दे नाम की होया पास्टर जी ए पेन सरजीत कौर पिंड टिब्बा तो आए आ हां 1 महीने तो इना दे लत्ता दे विच ते लक दे विच बहुत ज्यादा दर्द हुंदा सी हां कहंदे तुरना भी मुश्किल सी अच्छा हुणे जदों शिफा दी प्रार्थना होई ते ए पेन बिल्कुल ठीक हो गए शिफावा यीशु नासरी को पावांगे शिफावा यीशु नासरी को पावांगे शिफावा यीशु नासरी को पावांगे शिफावा यीशु नासरी ए भरा अनीश जी आ इन्हां दे 7-8 सालां तो सिर दे विच दाणे और गोड्यां दे विच दर्द रहिंदा सी हां ए भरा जी कहिंदे ने कि अज जदों तुसीं शिफा दी प्रार्थना दे विच साडे लई प्रार्थना कीती जिहड़े सिर दे दाणे सी ओह बिल्कुल गायब हो गए और गोड्यां दे विच कोई भी हुण दर्द नहीं हुंदा प्रेज़ द लॉर्ड यीशु नासरी तो पावांगे शिफावा यीशु नासरी तो पावांगे शिफावा यीशु नासरी तो पावांगे शिफावा यीशु नासरी तो पावांगे जुड़े रहो जुड़ना जरूरी है जेडे जुड़ जाते ने फिर कोई तोड़ नहीं सकता जोड़ बड़ा पक्का है उदा पर ये जोड़ पंदा प्यार दे नाल है सतगुरु यीशु मसीह ने इस जोड़ नू पक्का करने वास्ते ना हाथां च किल ठुकवा ले अपने सतगुरु यीशु मसीह ने कहा मैं अपने लोगों नू प्यार करदा मुहब्बत करदा उसने अपने हाथ दिते कहिंदा इहदे विच ठोक दिओ किल अज ये हाथ वो किलां वाले हाथां लई ताड़ी बजा रहे हैं ना किसे पास्टर दे लई ना प्रचारक दे लई ना तबले दे लई हारमोनियम दे लई ना गाने लई ये सारी महिमा दे योग ही कोई परमेश्वर है जिहड़ा स्वर्गां दे विच विराजमान है अते जिहदा नाम यीशु मसीह है हाँ जी की होया पास्टर जी ये भैन कुलदीप ने अज जिहड़ा वर्ड आया सी वाल खाण वाला कीड़ा
अपने अंदर महसूस कर रहे हैं ते बिल्कुल ठीक हो चुके हैं। मैं बोलिया 7 हफ्ते जो सारा ठीक हो जाएगा। राजविंदर आ मेरे काफी समय तो शरीर बहुत ज्यादा दर्द रहिंदियां सन। अज जो शरीर दिया दर्दा दे शिफा की प्रार्थना की भरा कहें कि मैं उस समय तो पूरी तरह ठीक हाँ, शरीर दे विच हुण कोई भी दर्द नहीं है। ते गल सुन भरा, हजे उन्हें आना, उन्हें कहना नहीं तेरे तो दर्दा होंदियां होर घड़ी लम्मा पैला, सहजरे उठ के दुआ करनी है, तेरिया तकी तेरे गवांडियां दियां भी दर्दां खत्म हो जाणगियां यीशु दे नाम च। शिफावा यीशु नासरी तो पावांगे। सुनिए, दर्द शुरू हुंदा है लक तो ते जांदा है पैर दी हड्डी विच, ते बंदा ठीक हो रहा यीशु मसीह दे नाल। शिफावा यीशु नासरी तो पावांगे। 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 हील हो रहा है, हील हो रहा है, हर हील हो रहा है रोगी। अगर थोड़ा कोई बीमार सज्जन कित इधर उधर मंजे ते पिया है, थोड़ा बिगड़िया कोई अजीज इधर उधर घूम रहा, तो दुआ करो उधर ना, खुदा दे सामने रखिए। हील हो रहा है, हील हो रहा है। मैं वेख रहा अपनी विश्वास दियां अखां दे नाल, उन्हें जंजीरां नूं टुटदियां होइयां वेख रहा हाँ यीशु मसीह दे नाम चों, जंजीरां टुट रही हैं। जेड़े वैरी ने अपने संगल पाए ने, मैं उन्हें संगलों नूं विश्वास दे नाल टुटदियां होइयां वेखदा हाँ यीशु दे नाम च। तुसी आजाद हो रहे हो, ताडे बच्चे आजाद हो रहे ने, ताड़े वड़े आजाद हो रहे ने, करन कराउण दियां ताकतां यीशु दे नाम च टुट रही ने। सुल्तानपुर तो दसदे हन कि 3 महीने तो इन्हां दा हथ बिलकुल रुकिया होया सी और बहुत ज्यादा तकलीफ दे विच सन। दसदे हन कि ताड़ी मारनी भी औखी सी। आज वचन तो बाद वचन सुन दिया दास दे हन कि हाथ बिल्कुल चंगा हो चुका। आज बढ़िया ताड़ियां मराईयां आपा, क्या बात है। पास्टर जी, हां ए पेंड रिबका, पेंड बईपुई तो आया, ए कहंदे एक हफ्ते तो उपरला जवाड़ा बहुत दर्द करदा सी, ते जदों तुसी प्रार्थना कीती उसे वेले मेरे दंदा दी दर्द बिल्कुल ठीक हो गई। शिफावा यीशु नासरी तो पावांगे। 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 हां जी पास्टर जी, ए भैन प्रियंका जी और भैन पवन जी हन, ए दसदे हन जेड़ा वर्ड आया सी उपर दे
ਚਵਾੜੇ ਜਬਾੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਦ ਸੀ ਹਾਂ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਪੈਣਾ ਦੱਸਦੀਆਂ ਕਿ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਕਲੀਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਲ ਤੋਂ ਰੋਟੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਖਾਦੀ ਔਰ ਦੱਸਦੇ ਹਨ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਖ ਚੋਂ ਨਿਕਲਿਆ ਵਰਡ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆ ਇਹ ਆਪਣੀ ਤਕਲੀਫ ਤੋਂ ਪੂਰਾ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਗਏ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਆਪਣੀ ਸਕਿਨ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਤੋਂ ਵੀ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਗਏ ਓ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲਾਰਡ ਸੁਨਾ ਸਹੀ ਤੋਂ ਪਾਵਾਂਗੇ ਸ਼ਿਫਾ ਯਸੂ ਨਾ ਸਹੀ ਤੋਂ ਪਾਵਾਂਗੇ ਸ਼ਿਫਾ ਯਸੂ ਨਾ ਸਹੀ ਤੋਂ ਪਾਵਾਂਗੇ ਸ਼ਿਫਾ ਯਸੂ ਨਾ ਸਹੀ ਤੋਂ ਪਾਵਾਂਗੇ एम सी थी मेरा नाम छिंदो पिंड मुंडी छन्ना मेरी एक गवाही है भी मैं बाथरूम दे विच साल हो गया बहुत तकलीफ च सी जो मैं नहीं सी सती उठती होंगी तो मेरिया नाड़ा आकड़ जांदियां होंदियां बाहर जाके घंटा घंटा बैठी रही मैं आता नहीं सी बाथरूम फिर पास्टर जी ने आत्मा की गवाही दे नाल प्रार्थना की कोई इंसान है विच ते वो भी बाथरूम दे विच बहुत उन्होंने भी मुश्किल आ बहुत समा लाउंदा वा जेड़े लोग काफी लंबा समा बाथरूम दे विच समा बतीत करदे हन all those people who spend most of their time in the toilets अते उन्हां दी पेट दी समस्या है and they have got some problem in their stomach उन्हां नूं पेट साफ करन विच काफी समा लगदा है it takes them a big time to clean their stomach काफी दर्द दा सामना करना पैंदा है and they have to go through a big pain अज ही रात नूं today night holy यीशु दे नाम विच in the name of jesus सारीयां बीमारियां खत्म हो रहीयां all the diseases are being diminished ते ओ मैं वचन रिसीव किए ते प्रभु ने मैनु उस वेले चंगा कर दिता हुण मैं बिल्कुल ठीक हाँ इस चंगाई लई मैं परमेश्वर का धन्नवाद करदी हाँ सारे भैन भाई खोजिया लियाओ तो शिफा पाओ सारिआं नूं चंगाई प्रभु दिंदा वा सारे भैन भाईआं नूं सारिआं भैन भाईआं नूं जय मसीह दी मेरा नाम जुगराज सिंह है पिंड पखोगी है तरन तारण जिला मैं गवाही देना 15 साल हो गए नशा करद्या हीरोवन चर्च बीड़ी सिगरट समैक मैं पीना सारे मैं घूमया फिरया कि आराम ना आया खोजेवाल चर्च च मैं आया पास्टर को दवा कराई मैं प्रभु का धन्यवाद करदा हूँ मैं चंगा हाँ वधिया सही सलामत रहना कि नशे वाल जी नहीं करता हूँ सारिआं नूं जय मसीह दी मैं कमलजीत बोलदी पिंड फरोज तो मेरे ना 9 महीने हो गए सी अड्डी विच दर्द हो रहा सीगा ते आराम नहीं सी आउंदा बड़ी दवाई खाधी आराम नहीं सी आउंदा इलाज करवाए ते पिछले संडे पास्टर जी हुणा ने पवित्र आत्मा दे गवाही दे विच कहा कि किसे दे भैण दे अड्डी दे विच दर्द हो के लत नूं जा रहा दर्द शुरू हुंदा है लक तों ते जांदा है पैर दी अड्डी विच तो वह मेरे ही लत नूं दर्द जांदा सीगा तो मैं उस टाइम शिफा पाई यीशु मसीह दे नाम दे विच होर भी जो भी कोई भैन भाई साडी गवाही सुने तो वह पवित्र आत्मा की गवाही दे नाल चंगा हो सकदा विश्वास करे तो चर्च दे विच आवे सारिआं नूं जय मसीह मेरे वल्लों सारे भैणां भरावां नूं जय मसीह दी मेरा नाम प्रियंका तो मैं पिंड मेहड़ू तो आई हाँ तो मेरी गवाही यह है कि मेरे 2 हफ्तों तो गल के उपर गल की अंदरली साइड पर बहुत वड्डा जख्म हो गया सी ना मेरे तो रोटी खाधी जाती सी ते ना ही मेरे तो बोल हुंदा सीगा तो मैं प्रेयर भी मतलब कि ज़्यादा उच्ची आवाज़ नाल नहीं कर पाती सी ते पिछले संडे पास्टर ने मुँह दे लई प्रेयर की दंदा दे लई प्रेयर की मैं उस टाइम अपनी चंगियाई नूं अपने विच रिसीव किया तो मैं उस टाइम उत्थे ही खड़ी चंगी हो गई मैं इस शिफा दे लई प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करती हाँ तो मैं अपने भैणां भरावां नूं दसना चाहती हाँ जेकर कोई भी तुसीं अपनी बीमारी तो दुखी लाचार हो तो प्रभु यीशु मसीह दे घर आओ ते अपनियां चंगियाईआं नूं अब रिसीव करो सारे भैन भरावां जय मसीह दी मेरा नाम पूनम है मैं जलंधर की रहने वाली हाँ अते मेरी गवाही यह सी कि मैं 7 साल तो मेरे पूरे शरीर में दर्दां रहिंदियां सीगियां तो जिस करके मेरा हालात बहुत ज़्यादा खराब हो जाती सी और मैं 10-12 साल तो जुकाम की एलर्जी सी और मैं सदा जुकाम रहिंदा सी एक बार 25-25 छिक्कां आउंदियां सीगियां तो असी मैनू किसी ने खोजेवाल चर्च बारे दस्या और मैं खोजेवाल चर्च में लगातार आना शुरू किया और शिफा की प्रार्थना में रिसीव करती रही और मैं हुण बिल्कुल ठीक हाँ
सारे भैन भरावां नूं जय मसीह दी। मेरा नाम लक्की है ते मैं जलंधर दा रहण वाला हाँ। मैं 4 साल तो शराब दे विच फसिया होया सीगा ते मैनूं शराब पीन दी बहुत बुरी आदत सी। मैं 2-2 बोतलां कल्ला ही पी जांदा सीगा तां मैनूं दुष्ट आत्मा दा इदां दा बंधन सी। मेरा मन करदा सी कि मैं आत्म हत्या कर लवां। मैं इन्ना मायूस हो गया सी तो जदों मैं प्रभु येशू जी ते भरोसा रख के तो वह पंडोर चर्च में आना शुरू किया। पहले ही दिन मैं जो चर्च के आया तो पास्टर जी को प्रार्थना कराई तो मैं प्रभु येशू जी के नाम के मैं अच्छाई पा ली। तो मैं प्रभु येशू जी का दिल तो धन्यवाद करता हाँ। तो मैं होर भी अपने भैन भरावों दसना चाहता हाँ, जे तुसी किसी भी तरह के नशे च फसे हो, चाहे वह किसी भी तरह का है या दुष्ट के बंधन च हो, तो प्रभु येशू जी के विश्वास रख के चर्च के आओ तो उन्होंने वचना से चलना शुरू करो। देखो तुहाडी जिंदगी बदल जाएगी। मैं सारी अच्छाई की महिमा प्रभु येशू जी के नाम नूं दिंदा हाँ। मैं इस अच्छाई लिए प्रभु येशू जी का दिल तो धन्यवाद करदा हाँ। सारे भैन भरावां नूं मेरे वालों जय मसीह दी। मेरा नाम प्रिया ते मैं नकोदर दी रहण वाली हाँ। मेरी गवाही यही है कि मेरे 3 साल तो पूरी बॉडी ते एलर्जी दी प्रॉब्लम सी। एलर्जी इन्ना ज़्यादा वध चुकी सी, इन्ने गंदे जख्म सी कि मैं देख के कौल आउंदी सी। फिर मैं मेडिसन भी खाधी, इंजैक्शन भी लवाए, पूरे टेस्ट भी करवाए। मेडिसन खाँदी सी पर कोई भी आराम नहीं आता, ज़्यादा वधदी जाती सी। जदों भी मैं धुप में जाती सी या गर्मी मैं फील होंदी सी तो मेरे बहुत ज़्यादा खारश आउंदी सी, बहुत ज़्यादा तकलीफ मिलती सी। फिर मैं पता लगा सी कि इस तरह ये बीमारी नहीं ठीक होनी। फिर चर्च च आन के प्रेयर की, 6 तरीक की हीलिंग प्रेयर के मैं हिस्सा लिया तो मैं अपनी शिफा रिसीव किया। पास्टर जी ने प्रेयर की तो मैं बिल्कुल ठीक हो गई। हुण मैं सारे भैन भरावां नूं ये दसना चाहनी हाँ भी कोई भी किसी भी बीमारी तो एलर्जी की प्रॉब्लम तो जे कोई है तो वह आवे चर्च के ते अपनी शिफा ते चंगयाई नूं रिसीव करे। सारे भैन भरावां नूं मेरे वालों जय मसीह दी। जेकर तुसी दुखी हो, बीमार हो, बोझ दे हेठ दबे हो, दुष्ट आत्मा दे नाल घिरे हो, ता परमेश्वर दे घर खोजे वाला विच आओ, जिथे आईया होईया संगतां लई पास्टर दियोल खोजे वाला जी प्रार्थना करदे अते संगतां अपनी चंगियाई, आजादी ते छुटकारे नु प्राप्त कर। टुडे आल्सो यू आर बीइंग हील्ड। जिस तरह दी मर्जी भयानक बीमारियां ने, मेनी टाइड डिजीजेस एंड सिकनेसेस, जिस तरह दी मर्जी बीमारियां हन, व्हाटसोएवर दे माइट बी, ਤੇ ਯੇਸ਼ੂ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਸੀ ਚੰਗੇ ਹੋ ਰਹੇ ਹੋ। ਬਟ ਇਨ ਦ ਨੇਮ ਆਫ ਜੀਸਸ ਕ੍ਰਾਈਸਟ ਯੂ ਆਰ ਬੀਂਗ ਹੀਲਡ। ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੂ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਦ ਹੋਲੀ ਸਪਿਰਿਟ ਇਜ਼ ਟੱਚਿੰਗ ਯੂ। ਮੈਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਐਂਡ ਆਈ ਡੂ ਬਲੀਵ ਦੈਟ। ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਭਿਆਨਕ ਬਿਮਾਰੀਆਂ, ਆਲ ਸੋਰਟ ਆਫ ਬੈਡ ਸਿਕਨੈਸਸ ਐਂਡ ਡਿਸੀਜ਼, ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਭਿਆਨਕ ਰੋਗ, ਆਲ ਸੋਰਟ ਆਫ ਅਟੈਕਸ, ਸਾਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ। ਵੀ ਆਰ ਲੀਵਿੰਗ ਯੂ। ਆਓ ਦੇਖੀਏ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਆਨੰਦ, ਸ਼ਾਂਤੀ, ਬਰਕਤ ਅਤੇ ਚੰਗਿਆਈ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ। ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਣ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਆਸ਼ਾਂ, ਬਰਕਤਾਂ ਅਤੇ ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਮਿਲੀਆਂ। ਸੱਚਮੁੱਚ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਦੇ ਵਚਨ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ ਅਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਦੇ ਵਚਨ ਨੇ ਸਾਡੇ ਜੀਵਨ ਨੂੰ ਬਦਲ ਦਿੱਤਾ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ 4 ਸਾਲ ਤੋਂ ਚਿੱਟੇ ਦਾ ਨਸ਼ਾ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਜਦ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਦਾ ਵਚਨ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਦਾਸਾਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਵਚਨ ਸੁਣਾਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਆਨੰਦ ਅਤੇ ਸ਼ਾਂਤੀ ਅਤੇ ਚੈਨ ਆਇਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਉਹ ਨਸ਼ੇ ਤੋਂ ਮੈਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹਾਂ। ਮੈਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਆਪਣੀ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਬਰਕਤ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਨਸ਼ੇ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਦਾ ਅਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਨਾਜ਼ਰੀ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਾਂ। ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਦ ਓਪਨ ਡੋਰ ਚਰਚ ਖੋਜੇਵਾਲ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ 8 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਮੈਰਿਜ ਨੂੰ, ਕੋਈ ਬੱਚੇ ਦੀ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਵਚਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ, ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕੀਤਾ, ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਨੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ਾਂਤੀ ਔਰ ਇੱਕ ਸੁੰਦਰ ਬੇਟੇ ਦੀ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਦਿੱਤੀ। ਅਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਇਸ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਲਈ, ਬਰਕਤ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕਮ ਐਂਡ ਜੁਆਇਨ ਅਸ ਔਨ ਦ ਲੈਂਡ ਆਫ ਦ ਓਪਨ ਡੋਰ ਚਰਚ ਖੋਜੇਵਾਲਾ। ਨਾਟ ਓਨਲੀ ਦ ਥਾਊਜ਼ੈਂਡ ਆਫ ਪੀਪਲ ਬਟ ਮਿਲੀਅਨਸ ਆਫ ਦ ਕੰਗ੍ਰੀਗੇਸ਼ਨ ਕਮ ਟੂ ਦ ਲਾਰਡਸ ਹਾਊਸ ਐਂਡ ਰਿਸੀਵ ਦੇਅਰ ਹੀਲਿੰਗ, ਡਿਲੀਵਰੈਂਸ ਐਂਡ ਦੇਅਰ ਬਲੈਸਿੰਗਸ।